إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج وإذا قال تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم محترم حاضرین جمعہ نوجوان دوستو عزیز بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں آپ لوگوں کے سامنے قرآن مجید کی ایک مشہور آیت تلاوت کیا ہوں انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق اور اس کی مہربانی سے وقت اور حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے قرآن اور سنت کی روشنی میں کچھ اہم باتیں آپ لوگوں کے سامنے پیش کی جائیں گی اللہ رب العالمین سے دعا ہے پاک پروردگار ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین حاضرین گرامی جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ جن ایام سے ہم گزر رہے ہیں یہ اشہر حج کے ایام ہیں حج کے مہینے سے ہم گزر رہے ہیں الحج اشہر معلومات اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ حج کے مخصوص اور معروف ایام ہیں مہینے ذی قعدہ کا مہینہ گزر رہا ہے اور ہم جانتے ہیں دنیا کے مختلف کونوں سے مختلف گوشوں سے اللہ رب العالمین کے بندے توحید کا نعرہ بلند کرتے ہوئے اللہ رب العالمین کے گھر کعبۃ اللہ کی طرف رخت سفر باندھ رہے ہیں سفر کر رہے ہیں رب کریم سے دعا ہے پاک پروردگار جو بھی حجاج اور معتمرین حج اور عمرہ کے لیے جا رہے ہیں اللہ رب العالمین ان کے سفر کو آسان کرے اور انہیں حج مبرور اور حج مقبول عطا فرمائے حاضرین ہر مومن اور ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے کہ زندگی میں ایک بار حج کر لے اللہ رب العالمین ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے آمین حج کے جو ارکان ادا کیے جاتے ہیں ان سارے ارکان کا تعلق شہر مکہ سے ہے
काबतुल्ला, हजर असवद, सफ़ा मरवा, मीना, मुजदलिफा, अरफा, सब के सब, सारे के सारे मक्का शहर के अंदर मौजूद हैं। तो हमें चाहिए कि हज का ताल्लुक, हज के जुमला अरकान का ताल्लुक जब शहर मक्का से है तो शहर मक्का के बारे में हमें कुछ मालूम करना चाहिए। देखिए, हमारी जो आदत है हम मुसलमानों की, ख़ास तौर पर हिंदुस्तानी मुसलमानों की, जितने भी आमाल हैं या फ़राइज़ हैं वो देख देख कर अमल करने की हमारी आदत है। नमाज हमने पढ़ना सीखा देख कर, हमने किताबों में पढ़कर नहीं सीखा। हज हमने करना सीखा देख कर, उम्रा हमने करना सीखा देख कर, रोज़ा हमने रखना सीखा देख कर। बस हमारे अब्बा अम्मी सब रखते थे, हम भी रख रहे हैं। मैं कहता हूँ कि हमारे जितने भी फ़राइज़ हैं, जितने भी आमाल हैं, ख़ास तौर पर फ़राइज़ को दलाइल के साथ जानना चाहिए। देख देख कर अमल करने में वो मज़ा नहीं है जबकि जान कर उसकी हकीकत को पहचान कर अमल करने में जो मज़ा है, देखा देखी अमल करने में वो मज़ा नहीं है। क्योंकि मक्का शहर अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास दुनिया का सबसे अजीम और मुकद्दस शहर है, सबसे ज़्यादा अजमत वाला शहर है। उस मक्का शहर के कोने कोने में रब की अजमत नज़र आती है। लिहाजा हम चाहिए, हमें चाहिए उस शहर मक्का के बारे में हम जानें। हमें चाहिए कि काबतुल्लाह के ताल्लुक से हमको इल्म हासिल हो। हमें चाहिए कि हजर असवद के मुताल्लिक हम जानें। हमारे लिए ज़रूरी है कि मकाम इब्राहिम के बारे में मालूमात हासिल करें। हमें यह भी ज़रूरी है कि हम जानें कि जमजम क्या है, जमजम का कुआं क्या है। हमारे लिए यह भी ज़रूरी है कि वह हतीम का हिस्सा क्या है, उसके बारे में जानें। हमारे लिए यह भी ज़रूरी है कि सफ़ा और मरवा के ताल्लुक से हम जानें। हमारे लिए यह भी ज़रूरी है कि हम गारे हिरा से मुतालिक मालूमात हासिल करें, मीना के मैदान से मुतालिक मालूमात हासिल करें, मैदान अरफा से मुतालिक मालूमात हासिल करें, मुजदलफा से मुतालिक मालूमात हासिल करें। अलगर्ज़ मक्का और शहर मक्का के जितने भी मकामात मुकद्दसा है और हज उम्रा से मुतालिक जितनी भी चीज़ें हैं उनके बारे में अगर कोई हाजी, कोई उम्रा करने वाला जान कर पहचान कर इल्म के साथ जाता है तो उसके हज में एक अलग ही मज़ा आता है, उसके अरकान के अदा करने में अलग ही उसे सुकून मिलता है। लिहाजा मैंने ये मुनासिब समझा कि हुज्जाज जा रहे हैं हज के लिए, उम्रा के लिए, और बहुत सारे लोग ख्वाहिश रखते हैं, हम में से हर मुसलमान की ख्वाहिश है, लिहाजा हमें चाहिए कि हम शहर मक्का के ताल्लुक से जानें। तो मैं सबसे पहले मक्का शहर के ताल्लुक से आपके सामने बात बताऊं। देखिए, शहर मक्का उस वक्त से आबाद है जब से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में आए। आदम हव्वा ने अपना मस्कन, अपनी बस्ती मक्का शहरी को बनाया था, मगर तूफ़ान नूह के बाद मक्का शहर मिट चुका था, मक्का बस्ती मिट चुकी थी। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम और सैयदना इब्राहीम की बीवी हाजिर अलैहिस्सलाम के ज़रिए से फिर से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मक्का शहर को आबाद फरमाया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी हाजिर और अपने शीरखार दूध पीता छोटा सा बच्चा, इन तीन लोगों का काफिला, इन तीन तौहीद वालों का काफिला फ़लस्तीन से बैतुल मक़द्दस से मक्का की तरफ रुख करता है। ये लोग मक्का पहुंचते हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी बीबी हाजर को और अपने दूध पीते बच्चे इस्माइल को काबतुल्लाह के पास एक दरख्त के नीचे बिठाकर वापस होने लगते हैं। हज़रत हाजर पूछती हैं, परेशान हो उठती हैं कि मक्का शहर जो बयाबान है, जहां कोई पेड़ पौधे नहीं, जहां कोई घर बार नहीं, ज़िंदगी का कोई असर नहीं, ज़िंदगी की कोई निशानी नहीं, कोई नहीं, बस एक मैदान है, रेतीली मैदान, एक पहाड़ों का सिलसिला, चिलचिलाती ही धूप, और इस धूप में, इस मैदान में
इस छोटे से बच्चे के साथ एक औरत को छोड़ के जा रहे हैं। आवाज दी, आप कहाँ जा रहे हैं? इब्राहिम ने पलट कर नहीं देखा तो हाजिर समझ गई। उन्होंने कहा, अल्लाह अमरका बिहादा, कि अल्लाह ने इस बात का हुक्म दिया कि आप हमें यहाँ छोड़ कर जाएं। हज़रत इब्राहिम ने कहा, हाँ अल्लाह ही का हुक्म है। तो हाजिर ने कहा, जब अल्लाह का हुक्म है, इदन ला युदायन अल्लाह, जब अल्लाह का हुक्म है तो अल्लाह हमें ज़ाय नहीं करेगा, अल्लाह हमें बर्बाद नहीं करेगा। कुर्बान जाएं उस औरत पर, उनके ईमान पर, उनके तवक्कुल पर, उनके अकीदे पर कि कोई नहीं यहाँ, ना खाने पीने के सामान या ना कोई इंसान, कुछ भी नहीं। और उस पर पट मैदान में एक अपने शीरखार छोटे से दूध पीते हुए बच्चे के साथ रब के भरोसा और तवक्कुल पर रहने के लिए तैयार हो जाती है। इसी को तवक्कुल कहा जाता है, इसी को अल्लाह पर भरोसा कहा जाता है। जो कुछ उनके पास खाने पीने के सामान थे वो सब ख़त्म हो जाते हैं, बच्चा तड़पने लगता है। बिलकते हुए बच्चे के पानी की तलाश में हाजिर यहाँ से वहाँ फिरती है, सफ़ा से मरवा, मरवा से सफ़ा, और फिर आकर देखती हैं कि रब ने अपने फजल व करम से एक बहता हुआ चश्मा, एक उबलता हुआ चश्मा हज़रत इस्माइल के पाँव के नीचे से जारी फरमा दिया। हज़रत हाजिर समझती हैं कि कहीं पानी बर्बाद ना चला जाए, कहीं पानी ख़त्म ना हो जाए, चारों तरफ से एक छोटी सी दीवार बना देती है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, रहमल्लाह उम्मा इस्माइल, लो तरकत जमजम लकानत जमजम आइनन मईना। अल्लाह रहम करे उम्मे इस्माइल हाजिर पर, अगर वो इस्माइल की अम्मी जान हाजिर जमजम के कुएं को ऐसे ही छोड़ देती तो ये उबलता हुआ चश्मा पूरी दुनिया को सैर करता था। बहरहाल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जमजम की शक्ल में एक कुआं, जिसका पानी पीने के लिए भी है और ग़िज़ा का भी काम देता है, हज़रत इस्माइल और हाजिर के लिए अल्लाह ने पैदा फरमाया था। और देखिए, जहाँ पानी होता है वहाँ आबादी होती है, जहाँ पानी होता है वहाँ आबादी होती है। लिहाजा वहाँ से कबीला जुर्हम गुज़र रहा था, उन्होंने देखा कि कुछ परिंदे, ऐसे परिंदे जो पानी के पास रहते हैं, कुछ परिंदे वहाँ उड़ रहे हैं। उन्होंने कहा, इस वादी से हमने बारहा गुजरा है, यहाँ कभी हमने पानी नहीं देखा, तो फिर ये परिंदे कहाँ से? उन्होंने अपने लोगों को भेजा, लोगों ने जाकर देखा तो एक उबलता हुआ चश्मा है, जमजम का कुआं है। सारे के सारे कबीले वाले इधर मुड़ गए। उन्होंने उम्मे इस्माइल हाजिर से पूछा कि हम यहाँ बसना चाहते हैं, हम यहाँ आबाद होना चाहते हैं, चूँकि यहाँ पानी है हम आबाद होना चाहते हैं। तो उम्मे इस्माइल ने कहा, हज़रत हाजिर ने कहा, ठीक है आप यहाँ आबाद हो सकते हैं, मगर एक शर्त के साथ कि पानी का हक और पानी की मिल्कियत हमारे पास रहेगी, पानी का हक हमारे पास रहेगा। हज़रत हाजिर भी चाहती थी कि तन्हाई में कब तक जिएंगे, कुछ लोग आ जाए तो आबाद हो जाए। इस तरह ये मक्का शहर आबाद होना शुरू हुआ। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे इस्माइल और हाजिर अपनी बीवी को छोड़ कर गए थे, फ़लस्तीन चले गए थे। इस दौरान हज़रत इब्राहिम अपने बेटे और अपनी बीवी को मुलाकात करने के लिए कई बार आए। तीसरी बार, दो बार आए तो हज़रत इस्माइल से मुलाकात ना हुई, तीसरी बार आए तो हज़रत इस्माइल से मुलाकात हुई। काफ़ी दिनों के बाद एक बाप और एक बेटे की मुलाकात हुई, दोनों आपस में गले मिले, बगलगीर हुए, और हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस्माइल से कहा कि अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह का हुक्म है कि इस सरज़मीन में यहाँ अल्लाह की इबादत के लिए सरज़मीन का पहला घर तामीर किया जाए। लिहाजा बाप बेटे अल्लाह के हुक्म की तामील में, अल्लाह के हुक्म की तामील में बाप बेटे काबतुल्लाह की तामीर के लिए जुट गए, काबतुल्लाह की तामीर के लिए लग गए। काबतुल्लाह की तामीर के ताल्लुक से मुख्तलिफ रिवायतें हैं, मगर सारी की सारी ज़ईफ़ रिवायतें हैं। बाज़ रिवायतों से ये पता चलता है कि काबतुल्लाह की सबसे पहले तामीर फरिश्तों ने की थी, फिर आदम अलैहिस्सलाम ने तामीर की थी, मगर जो सबसे सही रिवायत है कुरानी आयतों के मुताबिक हज़रत इब्राहिम और उनके बेटे इस्माइल ने की। सूरतुल बकरा के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया,
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. याद करो इब्राहिम और इस्माईल को जब अल्लाह के घर काबतुल्लाह की बुनियादें उठा रहे थे और बुनियादें उठाते उठाते दुआएं कर रहे थे, परवरदिगारा हमसे इस अमल को कबूल फरमा, तू बहुत ज़्यादा सुनने वाला जानने वाला है। इस आयत करीमा में गोया के हज़रत इब्राहिम और हज़रत इस्माईल के काबतुल्लाह को बनाने, काबतुल्लाह को तामीर करने, काबतुल्लाह की बुनियाद उठाने की बात कही गई है, तो गोया कि काबतुल्लाह की तामीर इब्राहिम और इस्माईल दोनों बाप बेटे ने की, दोनों नबी थे और दोनों ने अल्लाह के हुक्म से काबतुल्लाह की तामीर की। इब्राहिम और इस्माईल अलैहिस्सलाम काबतुल्लाह की तामीर के बाद, काबतुल्लाह में अल्लाह की इबादत के लिए पहला घर बनाया गया था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह आल इमरान के अंदर फरमाया, إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. इस सरजमीन के अंदर अल्लाह की इबादत के लिए पहला घर जो तामीर किया गया, पहला घर जो तामीर किया गया वो बक्का यानी मक्का के अंदर है और वो काबतुल्लाह है। हाज़िर गिरामी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया जब काबतुल्लाह तामीर हो गया, चूँकि एक लंबी रिवायतें हैं, काबतुल्लाह तामीर जब मुकम्मल हो गया काबतुल्लाह की तामीर का काम, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत इब्राहिम को हुक्म दिया कि आप पूरी दुनिया के इंसान के लिए ऐलान कर दे कि अल्लाह के घर अल्लाह का घर तामीर हो चुका है और इस अल्लाह के घर के तवाफ के लिए, हज और उम्रे के लिए लोग दुनिया के कोने कोने से इस घर के पास पहुँचे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, पर पाक परवरदिगार इस वादी में, पहाड़ों के इस बीच में मेरी आवाज़ कौन सुनेगा? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, इब्राहिम आवाज़ देना, पुकारना, बुलाना तुम्हारा काम है, आवाज़ को पहुंचाना मेरा काम है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह हज के अंदर फरमाया, वअज़्ज़िन फ़िन्नास, वअज़्ज़िन फ़िन्नास बिलहज يأتوك رجالا وعلى كل ذا ضامر يأتين من كل فج عميق. कि ऐ इब्राहिम आप पुकारिए, आप लोगों को बुलाइए हज के लिए, लोग मुख्तलिफ कोनों से गोशों से पैदल और जो है सवार होकर काबतुल्लाह के हज के लिए आएंगे। तो हाजरीन इस तरह काबतुल्लाह का काबतुल्लाह की तामीर का काम हो चुका था। हाजिर ग्रामी, तारीख मक्का और तारीख काबतुल्लाह में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस साल पैदा हुए या जिस साल पैदा होने वाले थे, उस साल काबतुल्लाह पर अबरहा जो मुल्क यमन में सनाआ का एक हुक्मरा था, उसने काबतुल्लाह को तोड़ने की उसे ढाने की प्लानिंग की, और इसका जिक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल फील के अंदर बयान फरमाया, अलम तर कैफ फअल रब्बुका बिअस्हाबिल फील। अबरहा ये चाहता था कि उसने अपना कलीसिया तामीर किया था सनाआ में, और वो चाहता था कि लोग काबतुल्लाह से इस घर की तरफ आ जाए, काबतुल्लाह की तरफ लोग ना जाए बल्कि उसके अपने बनाए हुए कलीसे की तरफ आ जाए। मगर चूंकि काबतुल्लाह की एक आज़मत थी ज़माने जाहिलियत ही से और लोग उसी घर की तरफ जाते थे, लिहाजा उसे गुस्सा आया और उसने काबतुल्लाह को ढाने की प्लानिंग की। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस घर पर बुरी निगाह और बुरी नज़र डालने वाले अबरहा को वहीं हलाक कर दिया परिंदों के ज़रिए से। परिंदों, छोटे छोटे परिंदों की चोंच में छोटी छोटी कंकरियों के ज़रिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हाथियों के इस लश्कर को वही तबाह कर दिया, हलाक और बर्बाद कर दिया। और जो भी क़यामत तक काबतुल्लाह को, क़यामत से पहले तक काबतुल्लाह की तरफ जो भी बुरी निगाह उठाएगा उसकी तरफ अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे ज़रूर हलाक और बर्बाद करेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने काबतुल्लाह को दज्जाल से भी, दज्जाल जो पूरी दुनिया की सैर करेगा, पूरी दुनिया तक पहुँचेगा, काबतुल्लाह और मक्का और मदीना तक वो पहुँच नहीं पाएगा। हाजिर ग्रामी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब उम्र मुबारक 35 साल की थी, यानी नबी बनने से 5 साल पहले की बात है, काबतुल्लाह की बुनियाद बड़ी कमज़ोर हो चुकी थी, दीवारें गिर रही थी। ऐसे वक्त में कुरैश ने, मक्का के कुरैश ने ये इहतमाम किया कि काबतुल्लाह और काबतुल्लाह की वजह से मक्का वालों की अजमत है, काबतुल्लाह की वजह से मक्का वालों की अजमत है, और ये काबतुल्लाह बिल्कुल गिर रहा है,
लिहाजा हमें चाहिए कि काबतुल्ला का फिर से तामीर नौ करें। लिहाजा कुरैश वालों ने अपने हलाल की कमाई से, कुरैश वालों ने, कुरैश मक्का ने अपने हलाल की कमाई से काबतुल्ला की फिर से तामीर की। इस बात को नोट कीजिएगा, आज भी मस्जिदें बन रही हैं और मस्जिदें बनाई जा रही हैं बहुत ज़ोर शोर के साथ, बनाने वाले भी एहतमाम नहीं करते और पैसे देने वाले भी एहतमाम नहीं करते कि मस्जिद में सिर्फ हलाल का पैसा लगना चाहिए अल्लाह के घर में। मुशरिकीन मक्का ने इसका एहतमाम किया था। बहरहाल उनके पास हलाल का पैसा कम होने की वजह से काबतुल्ला जो हज़रत इब्राहिम ने बनाया था उसमें से थोड़ा हिस्सा बाकी रह गया, जिसे आज हतीम या हम हिजर या हतीम कहते हैं और आज भी उसी हालत में मौजूद है। जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 35 साल की उम्र थी तब ये कुरैश ने तामीर की। उसमें एक वाकया हुआ कि लोग उस काबतुल्ला में हजर अस्वद को नसब करने के ताल्लुक से आपस में लड़ पड़े। फिर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंतहाई खुश उसलूबी के साथ उस फितने को, उस झगड़े को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ख़त्म के ज़रिए से ख़त्म कर दिया। हाज़रीन गिरामी, काबतुल्ला प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश थी कि जो हतीम का हिस्सा, जो काबतुल्ला का हिस्सा था, उसे फिर से काबतुल्ला के अंदर शामिल कर लें। मगर चूंकि मक्का वाले अभी अभी मुसलमान हुए थे, इस वजह से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये समझते थे कि कहीं फितना ना हो जाए, तो आपने ये छोड़ दिया। सन 64 हिजरी में हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन, हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन जो हज़रत असमा रज़ियल्लाहु अन्हा के बेटे हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के नवासे थे, हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन कुछ महीनों के लिए मक्का के हाकिम और अमीर मुकर्रर हुए थे। लिहाजा उन्होंने उस वक्त काबतुल्ला की दीवारें जल गई थी किसी हादसे में, तो हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने काबतुल्ला को उठाकर फिर से उन्होंने तामीर फरमाया। और जो हिजर और हतीम का हिस्सा था उसे काबतुल्ला के अंदर शामिल कर लिया। और उन्होंने फरमाया हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कि चूंकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश थी कि हतीम के हिस्से को काबतुल्ला में शामिल कर लिया जाए, लिहाजा उन्होंने तामीर नौ के वक्त उन्होंने काबतुल्ला में शामिल कर लिया। फिर हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वफ़ात होगी, बल्कि वो शहीद कर दिए गए। सन 73 हिजरी की बात है कि हज्जाज बिन यूसुफ, जो बड़ा जालिम था, बड़ा सफ़ाक था, हज़ारों लाखों सहाबा को कत्ल किया था, उसने फिर से काबतुल्ला को तोड़कर, जिस तरह कुरैश वालों ने काबतुल्ला को बनाया था हतीम का हिस्सा, फिर से निकाल कर उसने काबतुल्ला को फिर से तामीर किया, तो आज उसी हालत में काबतुल्ला मौजूद है। तो मैं ये मुख्तसर जो है काबतुल्ला के ताल्लुक से बातें बयान किया। हाज़रीन गिरामी, शहर मक्का, काबतुल्ला ये इंतहाई मुअज़्ज़ज़, मुक़द्दस, अज़मत वाला शहर है, अज़मत वाली जगह है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरी दुनिया में शहर मक्का को अपने दीन और इस्लाम की अज़मत के लिए इख्तियार फरमाया, चुन लिया। चुनांचे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, इख्तार अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल बिलाद फअहब्बुल बिलाद इलल्लाह फअहब्बुल बुल्दान इलल्लाह अज़्ज़ व जल्ल अल-बलदुल हराम। बेहकी की रिवायत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सारे शहरों में शहर मक्का को चुन लिया और ये शहर मक्का अल्लाह रब्बुल आलमीन का सबसे पसंदीदा शहर है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का सबसे पसंदीदा शहर शहर मक्का है। हाज़िर ग्रामी, और इसी वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शहर मक्का को शहर हराम भी कहा है, शहर हरम भी कहा है, मस्जिद हरम भी कहा है। हरम का माना काबिल इज्जत, ताज़ीम वाला शहर। चुनांचे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाज़ल बलद हर्रमहुल्लाहु यौम खलक अस्समावाति वल अर्द फहु हराम बिहुरमतिल्लाह ला यौम अल क़ियामा ला युअज़द शौकुहु वला युनफ़रु सैदुहु वला युल्तक़त लक़तहु इल्ला मन अर्रफहा वला युख्तला खलाह। सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिस दिन आसमान और ज़मीन को पैदा फरमाया
उसी दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शहर मक्का को मुहर्रम शहर बना दिया, हुर्मत वाला शहर बना दिया, और ये क़यामत तक, क़यामत की सुबह तक ये शहर हुर्मत वाला शहर रहेगा। इस शहर मक्का में कोई किसी को कत्ल नहीं कर सकता। शहर मक्का में जो दाखिल हो जाएगा अमन में आ जाएगा। यहाँ किसी परिंदे को, परिंदे का शिकार नहीं किया जाएगा। यहाँ किसी जानवर का शिकार नहीं किया जाएगा। यहाँ किसी जानवर को मारा नहीं जाएगा। यहाँ की घास और दरख्त काटे नहीं जाएंगे। अलगर्ज शहर मक्का हर तरह से हुर्मत वाला अमन अमान का शहर है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वमन दखलहु काना आमिना, वमन दखलहु काना आमिना। जो शहर मक्का में दाखिल हो जाए वो अमन में आ जाएगा, वो अमन में आ जाएगा। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस शहर मक्का के लिए दुआ करते हुए फरमाया था, रब्बि जअल हाज़ल बलद आमिना वजनुबनी वमनी वबनी अन नअबुद अलअस्नाम। परवरदिगारा इस मक्का शहर को, जो अभी शहर नहीं बसा था, जो अभी शहर नहीं हुआ था, अभी आबादी नहीं थी, उससे पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मक्का शहर के लिए दुआ की थी, परवरदिगारा इस शहर मक्का को अमन वाला शहर बना दे। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस शहर को अमन वाला शहर बना दिया। चुनांचे सूरह अनकबूत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, अवलम यरौ अन्ना जअलना हरमन आमिना वयतखत्तफु अन्नास मिन हौलिहिम। क्या इन्होंने नहीं देखा कि हमने इस मक्का शहर को अमन वाला शहर बना दिया, हालांकि मक्का के इर्द गिर्द लोग उचक लिए जाते हैं, यानी हर तरफ कत्लो कत्ल होता है, मगर मक्का शहर के अंदर अल्लाह ने अमन पैदा किया है। और इसी को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शहर मक्का के बाशिंदे कुरैश को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया सूरह कुरैश के अंदर, फलियअबुदु रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अतअमहुम मिन जूअ वआमनहुम मिन खौफ़। के इन लोगों को चाहिए कि इस काबतुल्लाह के रब की इबादत करे, इस काबतुल्लाह के रब की इबादत करे। क्यों काबतुल्लाह के रब की इबादत करे? क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने भूख में इनको खिलाया पिलाया, और जबकि बेअमनी थी, बदअमनी थी, चारों तरफ तो अल्लाह ने मक्का वालों को अमन अता किया। ये शहर अमन है, मक्का शहर शहर अमन है। हाज़िरे ग्रामी, मक्का शहर की अजमत का क्या कहना कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर मुख्तलिफ जगहों में इस शहर मक्का की कसम खाई है। अल्लाहु अकबर। अल्लाह रब्बुल आलमीन जिस चीज़ की कसम खाए उसकी अजमत दुगना हो जाती है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। चुनांचे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शहर मक्का की कसम खाते फरमाया, ला उक़सिमु बिहादल बलद, इस शहर की कसम। और उसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वत्तीन वज़ैतून वतूर सीनीन वहादल बलद अमीन, इस बलद अमीन की कसम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दो जगह कुरान मजीद के अंदर इस शहर की कसम खाई है। हाज़िरे ग्रामी, कुरान मजीद के अंदर इस शहर को मुख्तलिफ नामों से याद किया गया है। नामों का मुख्तलिफ होना कुरान मजीद के अंदर, ये भी इस शहर की अजमत की दलील है। चुनांचे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसे कभी मक्का फरमाया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, हुवल्लज़ी कफ़ अयदियहुम व अयदियकुम अन्हुम बिबत्न मक्का, कि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात वो ज़ात है जो सुलह हुदैबिया के मौके पर मुशरिकीन के हाथों को मुसलमानों से और मुसलमानों के हाथों को मुशरिकीन से रोक लिया था। कहाँ? मक्का में, बिबत्न मक्का, मक्का के अंदर। तो अल्लाह ने कुरान मजीद के अंदर इस शहर का नाम मक्का भी, मक्का बताया। उसी तरह इस शहर का नाम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर बक्का भी कहा। चुनांचे सूरह आले इमरान में अल्लाह ने फरमाया, इन अव्वल बैतिन वुदिअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्का, के अल्लाह की इबादत के लिए सबसे पहला घर जो बनाया गया वो बक्का यानी मक्का में है। उसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस मक्का शहर को अल बलद भी कहा, जैसा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, ला उक़सिमु बिहादल बलद। उसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस शहर को अल बलदुल अमीन भी कहा, जैसा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वहादल बलदिल अमीन। उसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस शहर मक्का को करिया भी फरमाया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, ज़रबल्लाहु मसलन क़रियतन कानत आमिनतन मुतमइन्ना। उसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शहर मक्का को उम्मुल कुरा का भी नाम दिया। चुनांचे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वलितुंज़िर उम्मुल कुरा वमन हौलहा। तो शहर मक्का के मुख्तलिफ नाम कुरान मजीद के अंदर मौजूद है, और इससे शहर मक्का की अजमत का हमें अंदाज़ा होता है। हाज़िर गिरामी, ये शहर मक्का वो शहर है
जिसमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। आपकी विलादत बासआदत इसी शहर मक्का में हुई। आप इसी शहर मक्का में पले बड़े। आपका बचपन, आपका लड़कपन, आपकी जवानी इसी शहर मक्का में गुजरा और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको नबुव्वत और रिसालत का ताज इसी शहर मक्का के गारे हिरा में अता फरमाया। अल्लाह रब्बुल आलमीन के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस शहर मक्का से बड़ी मोहब्बत क्या करते थे, बहुत चाहते थे, टूट कर चाहते थे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहर मक्का को। जब हिजरत का मौका था, लोगों ने मजबूर किया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का शहर छोड़ दे, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना चाहते हुए भी मक्का शहर को अलविदा कर रहे थे और मक्का की तरफ मुड़-मुड़ कर देख रहे थे और मक्का शहर को खिताब करते फरमा रहे थे, वल्लाह वल्लाह इन्नक लखैरु अर्दिल्लाह ان لخير عرض الله الى الى الله عز وجل ولولا اني اخرجت ولولا اني اخرجت منك ما خرجت قسم الله کی اے شہر مکہ پوری سرزمین کے اندر اللہ کے پاس سب سے پسندیدہ اور محبوب شہر تو ہی ہے، تو ہی اللہ کے پاس سب سے محبوب ترین شہر ہے۔ اور اے مکہ یاد رکھنا، اگر قوم مجھے نہ نکالتی، مجھے نکلنے پر مجبور نہ کرتی، تو میں کبھی مکہ شہر کو چھوڑ کر جاتا نہیں، مکہ شہر سے میں نکلتا نہیں۔ اور اسی موقع پر مکہ کی طرف دیکھتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے محبت کے جذبات کا اظہار فرماتے کہا، ما اطیبک من بلد وحبک الی ولولا ان قومی اخرجونی منک ما سکنت غیرک۔ اے مکہ شہر، کتنا ہی پاکیزہ شہر ہے تو، اے مکہ شہر مجھے تو کتنا ہی محبوب ہے، اور یاد رکھنا اگر میری قوم مجھے مکہ شہر سے نہ نکالتی تو میں تجھے چھوڑ کر کہیں اور بستا نہیں، کہیں اور میں جاتا نہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شہر مکہ کو بہت پسند فرمایا کرتے تھے۔ حاضرین گرامی، اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان پر بلایا، آسمان پر بلایا تو اسی شہر مکہ کا اعلان کیا، اسی شہر مکہ کا اللہ رب العالمین نے نام لیا۔ اسی کعبۃ اللہ کا نام لیتے ہوئے سورۃ الاسراء کے اندر فرمایا، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی، کہ پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو رات و رات مسجد حرام یعنی کعبۃ اللہ سے مسجد اقصی یعنی بیت المقدس تک لے گیا۔ یہ معراج کا واقعہ کا تعلق بھی کعبۃ اللہ سے ہے۔ حاضرین گرامی، یہی وہ کعبۃ اللہ اور یہی مکہ شہر ہے جو سارے مومنین اور مسلمانوں کا مرکز ہے، سارے مومنین اور مسلمانوں کا قبلہ ہے، قیامت تک وہ قبلہ مسلمانوں کا رہے گا۔ دنیا میں ہزاروں لاکھوں کروڑوں مسلمان ہر روز پانچ وقت فرض اگر پڑھتے ہیں تو اسی کعبۃ اللہ کی طرف چہرہ کر کے، اسی کی طرف چہرہ کر کے اپنا نماز پڑھتے ہیں۔ اللہ رب العالمین، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں تھے اور جب مکہ میں آپ نماز پڑھتے تو مقام ابراہیم اور کعبۃ اللہ کو سامنے رکھ کر نماز پڑھتے، اور جب مکہ سے مدینہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے ہجرت کر کے، تو چونکہ مکہ اور مدینہ دونوں، مکہ اور بیت المقدس دونوں اپوزٹ سائڈ میں تھے، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس کی طرف چہرہ کر کے 16 اور 17 مہینے تک نماز ادا فرمائے۔ مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی، آپ کی خواہش تھی کہ کعبۃ اللہ ہمارا قبلہ بن جائے، اور اسی وجہ سے بار بار آسمان کی طرف چہرہ اٹھا کر دیکھتے تھے۔ اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے اٹھا کر دیکھنے کی لاج کو رکھا، اور اللہ رب العالمین نے آیت نازل فرمائی، قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار آپ کا چہرہ آسمان کی طرف اٹھانا اسے ہم نے دیکھا، لہٰذا آپ جس قبلہ سے خوش ہیں، آپ جس قبلہ سے راضی ہیں یعنی کعبۃ اللہ، آج سے آپ اس قبلہ کعبۃ اللہ کی طرف چہرہ کر کے نماز پڑھیں۔ لہٰذا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کعبۃ اللہ کی طرف چہرہ کر کے نماز پڑھنے لگے، اور قیامت تک مسلمان اسی کی طرف چہرہ کر کے نماز پڑھیں گے۔ حاضرین گرامی، کعبۃ اللہ وہ ایک ایسا گھر ہے
کہ اسی اس کی طرف ہم سفر کر سکتے ہیں ثواب کی نیکی کی نیت سے، نیکی کی نیت سے ثواب کی نیت سے سفر کرنے کے لیے ہمارے پاس تین ہی جگہ ہیں، ان میں سے پہلی جگہ یہ کعبۃ اللہ، یہ مسجد حرام ہے۔ چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تشد الرحال الا الى ثلاثه مساجد، کہ تین مسجد کے علاوہ کسی چوتھی مسجد کی طرف ثواب کی نیت سے ہم سفر نہیں کر سکتے، ان میں سے پہلی مسجد مسجد حرام یعنی کعبۃ اللہ ہے۔ حاضرین گرامی، کعبۃ اللہ کی عظمت، مکہ شہر کی عظمت کا کیا کہنا کہ شریعت اسلام کا ایک حکم ہے کہ انسان قضاء حاجت کے لیے بیٹھے، قضاء حاجت کے لیے بیٹھے تو کعبۃ اللہ کی عظمت، اس کا تقدس کو سامنے رکھتے ہوئے نہ کعبۃ اللہ کی طرف چہرہ کرے اور نہ کعبۃ اللہ کی طرف پیٹھ کرے۔ اللہ اکبر۔ چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا اتیتم الغایۃ فلا تستقبلوا القبلۃ ولا تستدبروها، جب تم بیت الخلاء کو جاؤ استنجا کے لیے جاؤ تو نہ چہرہ کعبۃ اللہ کی طرف کرو اور نہ پیٹھ کعبۃ اللہ کی طرف کرو۔ یہ کعبۃ اللہ کی عظمت ہے۔ کعبۃ اللہ کی عظمت اور شہر مکہ کی بے شمار عظمتیں ہیں، میں ایک دو باتیں بتا کر اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ حاضر گرامی، اس کعبۃ اللہ جس کی بات چل رہی ہے اس میں ایک نماز، جو حجاج اور معتمرین ہیں یاد رکھیں، ایک نماز 1,00,000 نماز کے برابر ہے۔ اللہ اکبر۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صلاۃ فی مسجدی ھذا افضل من 1,000 صلاۃ فی ما سوا، کہ مسجد نبوی میں ایک نماز دیگر مسجدوں کے مقابلے میں 1,000 نماز کے برابر ہے، اور وصلاۃ فی المسجد الحرام افضل من 100,000 صلاۃ، اور مسجد حرام میں کعبۃ اللہ کے ارد گرد نماز پڑھنا 1,00,000 نماز کے برابر ہے۔ حساب لگانے والوں نے حساب لگایا، 1,00,000 نماز تقریباً 55 سال کے فرض نمازیں ہوتی ہیں۔ اللہ اکبر۔ ایک نماز ایک سال نہیں، 55 سالوں کی نماز کے برابر اس کا اجر اور ثواب ہے۔ لہذا جو حج اور عمرہ کے لیے جاتے ہیں ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ مسجد حرام ہی میں، کعبۃ اللہ ہی میں ساری نمازیں پڑھے۔ حاضرین گرامی، کعبۃ اللہ جب تک رہے گا تب تک دنیا باقی رہے گی، اور کعبۃ اللہ جس دن اجڑ جائے گا، ویران ہو جائے گا، دنیا بھی ختم ہو جائے گی، قیامت قائم ہوگی۔ قرب قیامت ایک حبشی غلام جس کے پتلے پتلی ٹانگیں ہوں گی، پتلے پتلے پاؤں ہوں گے، وہ کعبۃ اللہ کو توڑ دے گا، ڈھا دے گا، اس کی اینٹ سے اینٹ بچا دے گا۔ چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یخرب الکعبۃ سویقتین من الحبشہ، ایک حبشی غلام جس کی ٹانگیں بالکل پتلی ہوں گی کعبۃ اللہ کو توڑ دے گا، اور جیسے ہی کعبۃ اللہ ٹوٹے گا، کعبۃ اللہ کی بنیادیں ختم ہو جائیں گی، قیامت قائم ہو جائے گی۔ تو یہ کچھ باتیں تھیں جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے حج عمرہ کے سیزن سے متعلق آپ کے سامنے رکھ دیا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے پاک پروردگار ہم سب کو شہر مکہ، کعبۃ اللہ اور وہاں جتنے بھی مقامات مقدسہ ہیں ان سب کی عظمت اور ان سب کی عظمت کو دل میں بٹھانے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین جو حجاج اور معتمرین جا رہے ہیں، اللہ ان کے لیے سفر کو آسان فرمائے، ان کو حج اور عمرہ مقبول اور مبرور عطا فرمائے، اور جملہ مسلمانوں کو اللہ رب العالمین حج عمرہ کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، بارک اللہ لنا لکم فی القرآن العظیم ونفعنا ویکما فی من الآیات وذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک رؤوف رحیم رب حلیم۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، رحمني ورحمكم الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجيب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.